नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मनोज कुमार गुप्ता। आप देख रहे हैं मेरे चैनल को, इसका नाम है टेक्निकल मन्नू जी। और आज अनबॉक्सिंग होने जा रही है ऐसे गैजेट की जिसका इंतजार काफी दिनों से था मुझे। और ये है ग्रेनारो का S13 मॉडल वायरलेस माइक। इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे और बताना चाहूंगा ये मैंने क्यों लिया, क्योंकि इस समय आप देखेंगे तो अमेजोन पे बहुत सारे प्रोडक्ट मिल रहे हैं ग्रेनारो के, जिसमें S13 Pro भी है। लेकिन ये मैंने लिया है चेक करके, क्योंकि एक मेरे फ्रेंड के पास भी S13 जैसा ही था मॉडल, जो कि मेरे फोन में वर्क कर रहा था। तो चलो इसकी करते हैं अनबॉक्सिंग और फिर चेक करते हैं कि ये काम करता भी है या नहीं करता, या रखना पड़ेगा या वापस करना पड़ेगा, ये भी देखेंगे। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो इस पहले वीडियो पूरा देख लीजिए और डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा इस प्रोडक्ट का, तो आप चाहे तो बाय भी कर सकते हैं अमेजोन से। अनबॉक्सिंग स्टार्ट करते हैं। अमेजोन की पैकिंग के साथ साइड में रखते हैं बॉक्स को। ये बिल है, ये मुझे बहुत ही अच्छे रेट में मिल गया है। अगर आप मेरे दिए हुए लिंक से क्लिक करके परचेज करेंगे तो आपको भी डिस्काउंट मिल सकता है अगर आप लकी हुए तो, क्योंकि मुझे 150 रुपये का कूपन कोड मिला था इसमें। तो यह है ग्रेनारो का S13 मॉडल, जो कि काफ़ी अच्छा है। और ये मैं टेस्टेड था इसलिए, और ये डिब्बी वाला है चार्जिंग केस के साथ, डिस्प्ले के साथ था। तो अगर आप इस पर चेक करेंगे अमेजोन पे तो 2700 रुपये प्राइस रहता है नॉर्मल इसका, तो 2700 प्राइस रहता है। ये डोल वाला है यूनिवर्सल। इसका जो प्राइस यहाँ लिखा है 4000 रुपये करीबन लिखा हुआ है इस पैकिंग पे। तो इसे कट करते हैं और कुछ फीचर वगैरह यहाँ दिखाता हूँ, क्योंकि मुझे रखना पड़ेगा सब कुछ सेफ्टी के साथ, क्योंकि रिटर्न वगैरह में काम आता है ओरिजिनल पैकिंग। तो ये जेनरिक माइक है, इसमें सभी मतलब यूनिवर्सल टाइप से है। एंड्रॉयड में आपको उनके लिए कनेक्टर, वो सिर्फ एंड्रॉयड होता है, ये यूनिवर्सल है। और इसमें आप देख सकते हैं ये इसके फीचर है, प्लग एंड प्ले लिखा है, 20 मीटर की रेंज है इसमें, और वाइडली कंपेटेबल है, हाईली सेंसिटिव है, मतलब इस तरह से क्लियर वॉइस आएगी इसमें। और चलो अनबॉक्स करते हैं। इसमें साथ में हमें मिला है एक वारंटी कार्ड, जिसको रजिस्टर करके हम वारंटी क्लेम कर सकते हैं। 1 ईयर की वारंटी है, ये भी करेंगे। और ये है वो केस, ये इसमें पैकिंग के साथ आता है कि जैसे कि टकराए तो टूटे नहीं। चलो बॉक्स पहले ये देखते हैं इसमें अंदर क्या क्या चीज मिली कनेक्टर में। ओके, तो एक चार्जिंग केबल मिलेगी, एक तो कनेक्टर मिला ये टाइप सी वाला, जिसमें 3.5 mm जैक है। ओहो, एक और कनेक्टर है, 2 है, जिसमें आप लाइव मॉनिटरिंग कर सकते हैं कि आपकी ऑडियो सही आ रही नहीं आ रही, इस तरह के। और एक है आईफोन के लिए। अभी तो मेरे पास आईफोन नहीं है, लेकिन लाइटनिंग केबल वाला अडेप्टर है ये, कभी फ्यूचर में होगा तो काम आएगा। और ये है डबल वाली, सिंगल साइड टू डबल, यानी कि टाइप सी वाली केबल, एक साथ दोनों को चार्ज करने के लिए सेपरेटली अगर करना चाहें तो। अदरवाइज आप इसको भी इसी से चार्ज कर सकते हैं, और कुछ नहीं है इसके अंदर। तो वापस रखते हैं साइड में। अब मेन यूनिट जो है, और इसमें आप टेक्निकल मन्नू जी पे देख रहे हैं ये अनबॉक्सिंग, तो और इससे रिलेटेड वीडियो भी आपको आगे मिलते रहेंगे, तो चैनल को अभी से सब्सक्राइब कर लेना। देख के तो ये डिजिटल डिस्प्ले नहीं लग रहा अभी तो मुझे, बाकी ये लग ही नहीं रहा, मुझे चेंज करना पड़ सकता है इसे, रिप्लेस। कंफ्यूजन दूर हुआ, डिजिटल डिस्प्ले वाला ही है, लेकिन क्या था, इसके ऊपर एक टेप सी लगी हुई है इस तरह से, इस पर चिपकी हुई थी, जिससे के कारण अगर मैं इसे दोबारा डिस्प्ले बंद कर दूंगा तो बंद हो गया, और ऐसे इस तरीके से वर्क नहीं कर रहा है। जब मैं इसे टेप हटाकर दोबारा इसके अंदर डालूंगा केस में तो 100% चार्ज है। चलो, मुझे वापस नहीं करना पड़ेगा, ये भी चीज़ सही रही। तो अब करेंगे इसको टेस्ट अपने फ़ोन से। इस समय जो वीडियो बन रही है वो Realme X7 से बन रही है, तो Realme X7 पे हम ट्राई करके देखते हैं। वैसे तो उस पर काम करता है एक्सटर्नल माइक, वो भी उसके इनबिल्ट कैमरा ऐप से, मुझे ओपन कैमरा वगैरह नहीं डालनी पड़ेगी। तो इसे चेक करके दिखाते हैं इंडोर में कि किस तरह से आवाज़ इसमें आ रही है। तो परसेंटेज बहुत जल्दी डाउन हो रहे हैं, अभी 100 था, अभी 99 हो गया, क्योंकि इसे चार्ज करने में लग गया, इसीलिए। या शायद ये कंपनी से चार्ज होके नहीं आया है। मैं अगर इसे भी लगाता हूँ, यहाँ पे निकालता हूँ
98, वाह भाई वाह। तो इसे भी चार्ज कर रहा है, ठीक है। तो ये चार्ज होके नहीं आया कि इसमें चार्ज करना पड़ेगा। वैसे इसमें कहते हैं इसमें बैटरी बैकअप अच्छा मिलता है, दोनों अभी चार्जिंग भी लग के हैं और जितना चार्ज हो जाएगा उसके हिसाब से अच्छे वर्क करेंगे। फिलहाल 97, तो आप देख सकते हैं कि बैटरी इसकी भी बहुत पहले चार्ज की गई है, जो कि बहुत जल्दी डाउन हो रही थी, जल्दी डाउन नहीं होनी चाहिए। तो ये है आपके सामने माइक ग्रीन आरो का, और यहाँ पे बटन आप देख सकते हैं, ऑन ऑफ करने वाला बटन है, इसे हम प्रेस करके रखेंगे, लाइट ब्लिंक करने लगी है। और ये है इसका कनेक्टर जिसको हम फ़ोन में अटैच करेंगे। तो ये है ट्रांसमीटर, 2 ट्रांसमीटर मिलते हैं इसमें और एक रिसीवर मिलता है जिसको फ़ोन में कनेक्ट करना पड़ता है। तो अभी ब्लर सा है, मेरा मेन मोटिव था पढ़ाने के लिए मैंने बाय किया ये। तो अब कनेक्ट करते हैं। अभी जो ऑडियो आपको मिल रही है वो डायरेक्ट बिना किसी माइक के है। अब मैं इसे कनेक्ट करने जा रहा हूँ। कनेक्ट करते ही ये लाइट आपकी ब्लिंक करना बंद हो चुकी है। अब मैं देखता हूँ इसे लगाकर किस तरीके से ऑडियो आती है। अब मैं आ रहा हूँ कैमरे के सामने। अभी मैंने सिर्फ इतना दूर रख रखा है, मुझे नहीं पता कि आवाज़ कैसी आ रही है, मैं चेक करूँगा तब पता चलेगा। और इसकी बिल्ड क्वालिटी अच्छी है। तो अगर मैं यहीं पर लगा देता हूँ इसको इस तरीके से या फिर इस तरीके से, तो कैसी आवाज़ आ रही है। मैं इसमें हवा भी मारूंगा, फूंक मारूंगा, तो मालूम पड़ेगा कि हाँ कुछ गड़गड़ाहट सी हुई है। बाकी मुझे पढ़ाने के लिए चाहिए, अगर मैं इसे पीट करके भी अगर लिखता हूँ कुछ या बोलता हूँ तो आवाज़ साफ आती नहीं आती ये भी पता चल जाएगा जब मैं इसकी वीडियो को रिकॉर्ड करके देखूंगा। जैसे मैं लिखता हूँ मनोज कुमार गुप्ता, मेरा नाम है मनोज कुमार गुप्ता, आप देख रहे हैं टेक्निकल मन्नू जी। फिलहाल कैसी साउंड है, और मैं भी खड़ा हूँ इसमें, सिर्फ 3-4 फुट का डिस्टेंस होगा। तो मैं इसको अभी स्टॉप करके देखता हूँ रिकॉर्डिंग कैसी हो रही है। बाकी मेरा काम बनना चाहिए पढ़ाई वाला, जो मैं बच्चों को अपने ऑनलाइन क्लास दे सकूँ। और ये मुझे पड़ा है 2549 रुपये का, वैसे 2700 का 150 का कूपन मिला है इसमें। और आप भी अगर चाहें तो बाय कर सकते हैं, मेरे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उसे क्लिक करके बाय कर लीजिए। बहुत ही बढ़िया। अगर आप चाहें तो S13 Pro भी ले सकते हैं, लेकिन मैंने ये लिया क्योंकि कामयाब था ये, ठीक है। इसकी साउंड क्वालिटी भी चेक करके बताता हूँ कैसी लगी। तो क्वालिटी की बात की जाए, इस समय मैंने कनेक्ट कर रखा है, फिर से एक बार देख लेता हूँ कनेक्ट है कि नहीं है। कनेक्ट है पूरे तरीके से। और क्वालिटी की बात की जाए, मैंने अभी सुना है इसमें, तो बहुत ही बढ़िया क्वालिटी मुझे लगी है और अच्छी आवाज़ थी। तो ये तो चीज़ सही है। मैं ऐसे मुड़ रहा हूँ वगैरह वगैरह, कोई कटिंग नहीं आ रही है आवाज़ में, कोई सरसराहट नहीं है, कोई दिक्कत नहीं आ रही है। तो मैं अब अच्छे वीडियो बना सकता हूँ आपके लिए। और ब्लॉग वगैरह देखना हो तो घूमो दुनिया ब्लॉग मेरा चैनल है, वहाँ पे भी आप ट्राई कर सकते हैं और देख सकते हैं। अच्छे वीडियो मिलेंगे अब आपको। और इसमें 3 मोड होते हैं नॉइज कैंसिलेशन। अभी तो विदाउट नॉइज कैंसिलेशन पे है इस समय। अब उसे एक्टिवेट करने के लिए मैं एक बार इसे प्रेस करूँगा बटन को, एक बार क्लिक हुआ तो नॉइज कैंसिलेशन नंबर 1 पे है इस समय, ठीक है। अब पंखा चल रहा है, बहुत मंदा है, 3 नंबर चला रखा है। 4 नंबर चलाऊँ तो आवाज़ ज़्यादा करेगा, वो भी देखेंगे अभी। चलो अभी करते हैं। मुझे भी पता चलना चाहिए कि अभी फुल स्पीड पे पंखा चल रहा है और नॉइज कैंसिलेशन नंबर 1 पे है, स्पीड पकड़ रहा है। बाकी आउटडोर भी अगली वीडियो में बताऊँ, वरना वीडियो बहुत बड़ी हो जाएगी, आप देख नहीं पाएंगे। अगर कमेंट करेंगे बहुत जल्दी ही आ जाएगी। तो फुल स्पीड पे चल रहा है। अभी ये पास में ही रख रखा मैंने, नंबर 2 पे लगाता हूँ। 2 नंबर की नॉइज कैंसिलेशन पे है, देखना कैसा लग रहा है आपको। पंखे की हवा से फ़ोन हिल रहा है, हल्का हल्का सा शेक कर रहा होगा। अब नंबर 3 पे 3 बार क्लिक कर चुका है, यानी कि 3 नंबर पे है। एक बार इसे यहाँ लगा के देखता हूँ, ठीक है। 1 सेकंड। तो अब बताइए 3 नंबर पे, और मैं यही पास में खड़ा हूँ पंखे के नीचे, कैसी आवाज आ रही है। सरसराहट कुछ कम हुई नहीं हुई मेरा फोन हिल रहा है बाकी तो। और आवाज में कुछ क्वालिटी है कि नहीं है, वो खराब हुई वो भी पता चल जाएगा, आप ज्यादा जज कर पाएंगे। और मैं पीछे इस तरह से कुछ लिखना चाहूँ या वगैरह वगैरह तो कट तो नहीं रहा वगैरह आवाज, वो भी आप बताना, मुझे कमेंट करना, अभी मैं चेक करके ही बता पाऊंगा। तो ये था इंडोर में सैंपल, वॉइस सैंपल। अब एक नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि भाई डिस्टेंस रेंज टेस्ट क्या है इसकी, कहाँ तक दूर जाने पर ये कटती नहीं वॉइस। बहुत जल्दी वीडियो आएगी, अभी तक के लिए इतना ही बहुत है। यानी कि ये कामयाब है S13।
मैंने जानबूझ के मैंने नहीं लिया S13 Pro, क्योंकि मैंने रिव्यू देखे जिसमें आवाज बहुत सरसराहट सी आ रही थी, रोड नॉइज बहुत आ रही थी, तो मैंने नहीं लिया। मैं क्या फायदा, मुझे आवाज चाहिए क्रिस्टल क्लियर, और मैं विदाउट नॉइज कैंसिलेशन रखूंगा इसे, यूज जो करूंगा, क्योंकि मुझे नेचुरल वॉइस चाहिए। प्लस इसके ऊपर एक पफ लगाऊंगा मैं, जो नॉइज कैंसिलेशन के लिए आता है। इसके संग नहीं आया, लेकिन मैं जुगाड़ वगैरह करके कर दूंगा, ठीक है, जैसे नेचुरल वॉइस अच्छी आएगी। ठीक है, तो वीडियो को मैं यहीं करता हूँ एंड।